तो ये हमारी हुई लेंथ, ये हुई विड्थ। ये है 40 सेंटीमीटर। इसमें 1 2 3 से 4 मान लो सरिया पड़ी हैं, ये 20 mm की। इसमें पड़ी 1 2 3 4 5 पड़ी हैं। ये है 20 mm की, 20 मतलब 2 सेंटीमीटर की सरिया पड़ी है। और देखो बांधने का तरीका कैसे है। पहले ये 2 सरिया इधर बांधी गई, फिर ये 3 बांधी गई, उसके बाद ये सारी बांधी गई। मतलब 1 रिंग, 2 रिंग, 3 रिंग एक में मिला के बांधी गई। और इन रिंग की जो दूरी है ये 10 सेंटीमीटर है। ये फिर यहाँ पे 20 सेंटीमीटर है। ये सब ऐसे ध्यान दिया जाता है, बस कॉलम सीधा होता है।